Welcome to VLearn Virtual Learning Network. This is session number 24 of Constitution of India and Ethics. We are going to cover about biological resources, plants, animals and microorganisms. Topics to be covered under this introductory part, and then what about biological resources. In introductory part, we will know about what do you know about biological resources, what are resources. So, our earth consists of many types of resources. बहुत सारे resources हैं हमारी earth के ऊपर, जो भी naturally occurring substances हैं, that all are useful to man are called resources. लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी रिसोर्सेज में आते हैं, उनको हम बायोलॉजिकल रिसोर्सेज कह देते हैं, जैसे कि प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और बहुत तरह के. देयर इज अ ग्रेट वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऑन अर्थ एंड दे हैव सम इंटर रिलेशनशिप विद देम एंड इंटरेक्शन ऑल्सो. दे आर इंटरडिपेंडेंट ऑन ईच अदर. एक की लाइफ इफेक्ट होने से दूसरे की लाइफ भी इफेक्ट होती है इन बायोलॉजिकल रिसोर्सेज, क्योंकि ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है. तो एक स्पीशीज अगर एक्सटिंक्ट हो रहा है तो उसका इफेक्ट दूसरे स्पीशीज के ऊपर भी आता है. दीज ऑल आर आवर बायोलॉजिकल रिसोर्सेस. सो ऑल द लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऑफ द एनवायरमेंट आर कंसिडर्ड एज बायोलॉजिकल रिसोर्सेस. दीज कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू थ्री टाइप्स: प्लांट्स, एनिमल्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. Now, if we take first the plants, plants are important biological resources. They are basically the producers of the food chain. जब हम एक ecosystem की बात करते हैं, चाहे हम कोई terrestrial ecosystem की बात करते हैं या हम ले लें कोई aquarium, this is a water related ecosystem, जैसे कि pond ecosystem है, या हम किसी भी और ecosystem की बात करते हैं, तो उसमें जो प्रोड्यूसर्स हैं हमारे वो प्लांट्स हैं, फूड को प्रोड्यूस करते हैं. ग्रीन प्लांट्स जिनके पास क्लोरोफिल है, इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट विद द हेल्प ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड दे प्रोड्यूस फूड. सो हमारी फूड चेन यहीं से स्टार्ट होती है, यहीं पे मैक्सिमम एनर्जी है. तो अगर प्लांट्स ही एक्सटिंक्ट होने शुरू हो जाएंगे तो हमारे फूड चेन पूरी डिस्टर्ब हो जाएगी. तो प्लांट्स को भी हम आगे क्लासिफाई कर सकते हैं इनटू angiosperms and gymnosperms, that is non-flowering plants and flowering plants. Non-flowering plants are those plants which do not bear flowers and seeds. इनमें हम example ले सकते हैं जैसे कि algae की, fungi की, bryophytes, tridophytes and lichens. And flowering plants include gymnosperms and angiosperms. I would like to correct, like here both non-flowering plants and flowering plants, and flowering plants are angiosperms and gymnosperms. So hum dono tarah ke flowers ki baat karenge. Algae include primitive unicellular or multicellular plants with simple body structure. Algae jo hogi wo autotrophic plants ke under aayegi, aur isme simple unicellular plants bhi honge jinki body jo hai single cell ki bani hogi, ya fir isme multicellular plants bhi rahenge. Fungi include simple microscopic और multicellular plants, किसी भी तरह के इसमें भी multicellular या microscopic plants हो सकते हैं. And members of this group are heterotrophs. Fungi जो है heterotroph होगी because they cannot prepare their food on their own. They depend on other green plants. They meal, ये हो सकते हैं कि अपनी एक life parasite की तरह जिए, या फिर saprophytic mode of life इनकी हो सकती है. Saprophytic mode of life मैंने आपको पिछले session में explain की थी. Then comes mushroom, bryophyta. Sorry, this is an example which mushroom bryophyta includes plants which are complex and multicellular. Now lichens. These are those plants which have an association of algae and fungi. Pteridophytes, these include, pteridophytes में क्या होगा, ये these include vascular plants, for example fern. और gymnosperms are those plants which produce seeds, but the seeds are not covered by a covering.
those which are not covered, जैसे कि पाइनस में होता है, फर्स्ट ईयर कौन होता है, सेकेंड ईयर कौन होता है, थर्ड ईयर कौन होता है, तो दीज आर नॉट कवर्ड बाय अ कवरिंग. सो दीज आर जिम्नोस्पर्म्स. उसके बाद आते हैं एंजियोस्पर्म्स. ये वो वाले होते हैं जिनमें फ्लावर और सीड प्रोड्यूस होता है, बट सीड जो है कवरिंग से कवर होते हैं. जैसे कि कोकोनट है, उसकी आउटर शेल होता है, एक आउटर हार्ड कोर होता है. इसी तरह ग्राउंडनट है, मूंगफली है, जिसमें कवरिंग की होती है. तो दीज प्लांट्स आर कॉल्ड एंजियोस्पर्म्स. एज अ रिसोर्स प्लांट आर वेरी हेल्पफुल टू मैन. दे हैव न्यूमरस यूजेस टू मैन एंड एनवायरमेंट. सबसे पहले तो अगर हम लेते हैं प्लांट्स के यूजेस में, तो हम कहेंगे कि प्लांट्स जो हैं फूड प्रोड्यूस करते हैं. दे आर यूज्ड एज फूड एंड फॉडर फॉर एनिमल्स. प्लांट्स एब्जॉर्ब कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीज ऑक्सीजन ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस. दस इट रिड्यूसेस पॉल्यूशन एंड सप्लाई ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन. ऑक्सीजन होगी, वातावरण शुद्ध हो जाएगा. वातावरण शुद्ध हो जाएगा तो एनवायरमेंट क्लीन हो जाएगा. उससे क्या है, और ये ऑक्सीजन की सप्लाई से एक तो हमारी पॉल्यूशन कम हो रहा है, और दूसरा रेस्पिरेशन में ह्यूमन बींग्स रिक्वायर ऑक्सीजन. सो इट हैज बीन प्रोवाइडेड बाय प्लांट्स. देन प्लांट्स आर यूज्ड एज मेडिसिंस. जैसे कि कुनीन है, जो कि मलेरिया के मलेरिया हो जाता है तो उसमें जो है कुनीन का यूज किया जाता है. दैट इज फ्रॉम द बार्क ऑफ अ पर्टिकुलर ट्री, सिंकोना. देन प्लांट्स प्रोवाइड रॉ मटेरियल फॉर मेनी टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज. जैसे कि पेपर इंडस्ट्री के लिए भी हम बैम्बू का यूज करते हैं, और हम बहुत सारी और फर्नीचर के लिए वी नीड वुड. प्लांट्स प्रोवाइड शेल्टर फॉर मेनी ऑर्गेनिजम्स. बहुत सारे बर्ड्स, उनका नेस्ट प्लांट्स पे होता है, या फिर और तरह से भी शेल्टर ये प्रोवाइड करते हैं. दे प्रिवेंट सॉयल इरोजन. मिट्टी वहां से इरोड नहीं होती है जहां पर हम ट्रीज लगा देते हैं, मतलब वहां पर रुक जाती है. दे हेल्प इन इंक्रीजिंग ग्राउंड वाटर लेवल, बिकॉज प्लांट्स आर ऑल्सो हेल्पफुल इन एब्जॉर्बिंग वाटर. रूट्स हैं, रूट्स जो है वाटर को फिक्स करके रखती हैं. दे इनहांस द ब्यूटी ऑफ अर्थ बाय इट्स डाइवर्सिटी. इवन एस्थेटिक वैल्यू भी है प्लांट्स की. नाउ कम्स टू एनिमल्स. एनिमल्स जो हैं आर ग्लोब शेल्टर नंबर ऑफ वैरायटी ऑफ एनिमल्स. एनिमल्स देयर आर एंडलेस एनिमल्स. दे आर बेसिकली हेटरोट्रॉफ्स. दे आर कंज्यूमर्स ऑफ इकोसिस्टम. प्लांट्स प्रोड्यूसर्स हैं, प्लांट्स में भी कुछ ऑटोट्रॉफ हैं, कुछ हेटरोट्रॉफ हैं, बट एनिमल्स आर हेटरोट्रॉफ्स. एनिमल्स आर क्लासिफाइड इन डिफरेंट वेज ऑन वेरियस बेसिस. द फॉलोइंग फाइला कैन बी कंसिडर्ड एज इम्पॉर्टेंट फाइला. इनका अगर हम डिफरेंट फाइलाज में जाते हैं तो सबसे पहले जो आएगा दैट इज प्रोटोजोआ. ये यूनिसेल्युलर एनिमल्स का है. वेरी सिंपल, सिंगल न्यूक्लियस होता है इनमें, सेल में, एंड दीज आर कॉल्ड अमीबा. देन फाइलम पॉलीफेरा. इसमें मल्टी सेलुलर एनिमल्स होते हैं जैसे कि स्पॉन्ज. देन कम्स फाइलम सीलेंट्रेटा. इसमें क्या होता है, एनिमल्स विद सीलम विद कैविटी एंड एनिमल्स आर मल्टी सेलुलर. फॉर एग्जाम्पल जेली फिश. Then comes phylum platyhelminths. It includes worms, flat worm, tape worm, round worm, body is flattened. Then aschelminths. It includes worms with spherical body shape. देखिए उसमें flat worm था, उसमें tape worm की हमने example लेनी है, और इसमें round worm है, spherical body shape है, that is round worm. Then comes phylum annelida. It comprises worms with segmented body. इसमें सेगमेंट्स होते हैं जैसे कि अर्थवॉर्म. देन कम्स फाइलम आर्थ्रोपोडा. इट इंक्लूड्स एनिमल्स विद जॉइंटेड अपेंडेजेस. जॉइंट अपेंडेजेस होती हैं, फॉर एग्जांपल इंसेक्ट्स इनमें. देन कम्स फाइलम मॉलस्क्स. इट कंसिस्ट्स ऑफ एनिमल्स विच हैव सॉफ्ट बॉडी विच इज प्रोटेक्टेड बाय मेंटल और शेल, जैसे कि स्नेल है. Then comes phylum Echinodermata. It includes animals which has bones and spines, जैसे कि starfish. Then comes phylum Chordata. It represents the highest phylum of animal kingdom. It includes vertebrate animals, fishes, amphibians, reptiles, birds and mammals come under it.
जो कॉर्डेट है ये वर्टिब्रेट एनिमल्स का एक, इसके भी आगे मल्टीपल डिविजन्स हैं, आगे डिफरेंट डिविजन्स करके इस फाइलम को एक्सप्लेन किया जाता है. तो ऑल वर्टिब्रेट एनिमल्स कम अंडर दिस. सम ऑफ द यूजेस दैट आर लिस्टेड बिलो ऑफ एनिमल्स, मेन यूजेस, मीट ऑफ मेनी एनिमल्स इज यूज्ड एज अ फूड, देन स्किन, उनके डिफरेंट डिफरेंट जो भी बॉडी पार्ट्स हैं उसे हम डिफरेंट डिफरेंट चीजें बना सकते हैं, लेदर लेकर उनकी या उनके हेयर लेकर, वी कैन मेक बैग्स, स्लिपर्स, ऑर्नामेंटल्स. उसके अलावा मिल्क और एग हमें मिलता है एनिमल से. उसके अलावा प्लांट्स, लाइक प्लांट्स, एनिमल किंगडम्स आल्सो शो डाइवर्सिटी एंड देयर बाय एनहांसेस द ब्यूटी ऑफ आवर ग्लोब. एस्थेटिक वैल्यू भी है. एनिमल्स आल्सो प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द डिस्पर्सल ऑफ प्लांट्स. जैसे कि एनिमल्स प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट है, वो फॉडर खा रहे हैं, उसी में कोई सीड उनके अंदर चला गया, देन फीसिस में जब वो जाकर उसको एक्सक्रीट करेंगे इन द फॉर्म ऑफ फीसिस, वहां पे वो प्लांट स्प्रेड हो गया जाएगा वहां पर जाकर, और वहां पे वो प्लांट ग्रो कर जाएगा कहीं और, किसी और प्लेस पे जहां वो एक्सक्रीट कर रहे हैं उस सीड को जो उन्होंने डाइजेस्ट कर लिया था, इंजेस्ट कर लिया था थ्रू फूड. नाउ कम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट category of our biological resources, that is microorganisms. Micro, जैसे कि नाम से ही पता चलता है, these are very small organisms which we cannot see through our naked eye. So these are unicellular and microscopic bodies. Microscope के through ही हम इनको देख सकते हैं. इनको हम बहुत तरह की types में convert कर सकते हैं, जैसे कि bacteria. Bacteria may be autotrophic or heterotrophic. बहुत तरह के bacterias होते हैं, कुछ से हमें diseases भी होती हैं, कुछ हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी भी होते हैं. जैसे कि हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में वी नीड बैक्टीरिया, लैक्टोबैसिलस फॉर डाइजेशन. फॉर उसके लिए फिर हम क्या करते हैं कि वो कर्ड खाते हैं. अगर हमारी डिप्लीशन हो जाएगी तो डाइजेशन में हम हेल्पफुल नहीं हो पाएगा. प्रोटोजोन आर यूनिसेलुलर एंड माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स. माइक्रो ऑर्गेनिज्म आर बोथ बेनिफिशियल एंड हार्मफुल टू मैन. द बेनिफिशियल एक्टिविटीज इंक्लूड कर्डिंग ऑफ मिल्क, then softening of bread, bakery products, production of beer, wine and antibiotics. Some microorganisms are pathogenic, जैसे कि मैंने आपको बताया कुछ bacteria, कुछ virus जो है pathogenic है and causes diseases in man. And some have a role in food spoilage also. हमारा food खराब हो जाता है, fungus लग जाता है कई बार, तो that is या फिर कोई और microorganisms उनको spoil कर देते हैं. बेनिफिशियल भी हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जैसे कर्ड बनाने में, बेकरी प्रोडक्ट्स में, और हार्मफुल भी हैं, पैथोजेनिक भी हैं कुछ. सो देयर इज एन एक्सरसाइज फॉर यू पीपल, एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ प्लांट रिसोर्सेज. प्लांट रिसोर्सेज का क्या यूज है, देन हाउ एनिमल रिसोर्स इज हेल्पफुल टू मैन, और एनिमल रिसोर्सेज जो हैं हमारे वो कैसे हेल्पफुल है मैन के लिए. तो दीज ऑल रिसोर्सेज आर, आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो, आर प्रेजेंट इन आवर एनवायरमेंट. डिफरेंट इकोसिस्टम्स इनसे फॉर्म होते हैं. हर एनर्जी लेवल का दे आर फॉर्मिंग डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स, और हर एनर्जी लेवल की अपनी एक इम्पॉर्टेंस है. किस तरह से प्लांट हमारे को यूजफुल हैं, किस तरह से एनिमल हमें यूजफुल हैं, दीज नीड टू बी एक्सप्लेन्ड इन दीज क्वेश्चंस. थैंक यू. हैप्पी वी लर्निंग.